नमस्कार साथियों, मैं उत्तर प्रदेश प्रयागराज से वीकेपी ब्लॉग्स में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी लोग ठीक होंगे और अपनी तैयारी कर रहे होंगे। देखिए, एसएससी CHSL 2018 का 30 सितंबर को फाइनल रिजल्ट आ रहा है और उन सभी छात्रों को मैं ये कहना चाहूँगा जिनका रिजल्ट आ रहा है कि अगर आप लोग नौकरी लेना चाहते हैं, ज्वाइनिंग लेना चाहते हैं तो उस और आप ये सोच के बैठे हैं कि आप नेक्स्ट ज्वाइन कर लेंगे या थोड़ा बहुत उस पर कंप्रोमाइज़ करेंगे, तो मेरा ये रिक्वेस्ट है कि जिन जिन का भी सिलेक्शन हो वो सारे लोग कोशिश करें, ज्वाइन कर लें, नौकरी ले लें। पता नहीं आगे क्या होने वाला है, क्या होगा क्या नहीं होगा। गवर्नमेंट जॉब आपको मिल रही है अगर, तो आप ज़रूर ज्वाइन करें उसको। कई ऐसे बच्चे हैं जो कि CGL में सेलेक्ट हो गए हैं, वो सीट बर्बाद करेंगे, उनका तो कुछ कह नहीं सकते क्योंकि लेट लपीती है। साथ ही साथ 30 सितंबर को ही CHSL 2019 का रिजल्ट आ रहा है, तो उन बच्चों के लिए मैं यही कहूँगा कि आप लोग टाइपिंग की तैयारी पहले से करे रहें। मेरिट में आप सब आ जाएंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा मेरिट नहीं जाएगी, कट ऑफ उतनी ज़्यादा नहीं जाएगी। पासिंग मार्क्स जितने आ गए आपको टाइपिंग देने का मौका मिल जाएगा। टाइपिंग बहुत कठिन मानी जाती है, इतना आसान नहीं है टाइपिंग निकालना, तो टाइपिंग पर फोकस करें। CHSL 2019 के स्टूडेंट आप अगर अभी से भी लग जाएंगे तो मैं आपको बताऊं, कोर्स हो सकता है लेकिन 100% श्योर नहीं हूँ। अगर आप 3-4 घंटे पढ़ रहे थे तो हो सकता है 100%। टाइपिंग में बगैर प्रैक्टिस के आप सोचें कि आप कर ले जाएंगे तो ज़िंदगी में नहीं कर पाएंगे। CHSL में 200 में 220 भी नंबर लाए होंगे प्री में, तब भी सिलेक्शन नहीं होगा। विदाउट टाइपिंग आप लोग नहीं निकल पाएंगे। तो CHSL के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनसे यही कहूँगा मैं कि अपना टाइपिंग की प्रॉपर तरीके से प्रिपरेशन कर लें, उसके बाद ही कुछ करें। आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं कल नई वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।